अभी हम जा रहे हैं, हम आए थे कल झिरी काट कर और ये पाइप लगाना है वहाँ पर। ये देखिए, ये सारा पाइप वहीं पर लगना है जो हमने झिरी काटी थी कल। आप जितने में खाली किसी को भी पकड़ लो, नीचे से चले जाओ, बाहर से आकर ले आओ। अरे तो यही है, यहाँ से तू जाएगा ना, इससे ही है, इसी में रोड है, दुकान है वहाँ। अब हमारा काम हो चुका है यहाँ इस बिल्डिंग से कंप्लीट और हम निकल रहे हैं।